रुको, तुमने कभी नोटिस किया है जब भी हम छींकते हैं तो हमारी आंख ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है। पर क्यों? क्या आंख खुली रखो तो कुछ हो सकता है? नहीं। सो हाय, वेलकम टू डे 2 ऑफ साइंस बिहाइंड सीरीज। आज हम छींकने के पीछे की साइंस को समझेंगे। जब नोज में डस्ट, पॉलन या जम्स एंटर करते हैं, ब्रेन एक स्नीज रिफ्लेक्स एक्टिवेट करता है। इस मोमेंट पर लंग से एयर बहुत फोर्स से बाहर निकलती है, कभी कभी 150 से 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। इसी स्ट्रॉन्ग ट्रेसर और जम से बचाने के लिए ब्रेन आइज को ऑटोमेटिकली बंद होने का सिग्नल देता है। इसीलिए छींकते वक्त आंख बंद होना बॉडी का नेचुरल प्रोटेक्शन सिस्टम है। वैसे क्या तुमने कभी आंख खोल के छींकने का ट्राई किया है? सो दिस इज द रीजन बिहाइंड स्नीजिंग। कल मिलते हैं साइंस बिहाइंड सीरीज के डे 3 में।